الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. الذين هم على صلاتهم يحافظون. والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك هم الوارثون. الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. صدق الله العظيم. وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم. ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. معزز سامعین کرام، محترم بزرگ اور دوستوں، نوجوان ساتھیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ وحدہ لا شریک کا بے انتہا فضل و کرم، اس کے حبیب احمد مختار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ ہے. اس نے ہم تمام کو نماز جمعہ کی توفیق نصیب فرمائی، مسجد میں آ کر اس کی بارگاہ میں سجدہ رسول کے اللہ نے توفیق محمد فرمائی. کروڑوں درود اس رسول معظم ہادی امم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں کہ جنہوں نے خدا کے احکامات کو ہم تک پہنچایا اور ہم تمام کو خدا والا بنایا. ہزاروں عقیدت کے پھول پیشن مقدس بزرگوں کی بارگاہوں میں کہ جنہوں نے اپنے اقوال کریمانہ اور افعال کریمانہ سے اللہ کے احکامات، نبی کی سنتوں کو بخوبی ہم تک پہنچایا. خطبہ مسنونہ کے بعد قرآن مقدس کی جن آیتوں کو میں نے تلاوت کر کے اپنے آپ کو مشرف کیا ہے، اس سے قبل کہ میں اپنی حصہ علم کے مطابق آپ کے سامنے کچھ کہنے کی کوشش کروں، آئیے ہم اور آپ مل کر نہایت ہی ادب احترام کے ساتھ گنبد خضرا میں آرام فرمانے والے آقا، عرب کے چاند، اجن کے سورج، آفتاب رسالت، مہتاب نبوت، کونین کی زینت، ہادی مسجع، رحمت العالمین، راحت العاشقین، جان عالمین، طه و یاسین، مزمل و مدثر، حضور آقا نعمت احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں عقیدت اور محبت کے ساتھ درود پاک کا نظرانہ پیش کرنے پڑی. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد مبارک وسلم. صلی اللہ علیہ صلاتم و سلام علیک یا رسول اللہ، صلاتم و سلام علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ایک مرتبہ نبی اور آل نبی پر درود پاک پڑھے. صلی اللہ علی نبی کی رمی والی صلی اللہ علیہ وسلم. صلاتم و سلام علیک یا رسول اللہ، صلاتم و سلام علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. گزشتہ جمعہ آپ نے مجھ حقیر کی زبانی اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے دوری اور خصوصاً نماز پنجرانہ کی پابندی سے ہمکنار کشی اختیار کرنے کے معاملات کے اعتبار سے جو ہے سماعت فرمایا. آج انشاءاللہ نماز کی اہمیت و فادیت اور اس کی اصل روح کے تعلق سے انشاءاللہ کچھ عرض و معروض پیش کروں گا. اس سے پہلے دو تین باتیں ذہن نشین رکھ لیں. ایک، اللہ تبارک و تعالیٰ کی سب سے زیادہ قربیت کا ذریعہ نماز ہے. بندے پر اللہ کی نعمت و انوار، رحمت و نور کی بارش کا سب سے عظیم جو ہے الحمدللہ عظیم نشانی نماز ہے. تیسرا، جب تک ہم اپنے آپ کو نہیں بدلیں گے اس وقت تک اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کے حالات کو نہیں بدلائے گا.
फरमा बरदार बन करके जिंदगी गुजारना और नाफरमानी में जिंदगी गुजारना, ये दोनों चीजें हमारे इख्तियार में, हमें अकल सलीम अल्लाह ने दी है, चाहे फरमा बरदार बन जाओ चाहे ना फरमान बन जाओ। फरमा बरदार बनेंगे तो बहुत से खुशखबरियां दुनिया में, अच्छी जिंदगी गुजारने के बहुत से मामला, सुकून और इत्मीनान के साथ, उसके अलावा कभी कभी आजमाइश का मामला भी अल्लाह की जानिब से होगा। और अगर नाफरमानी कर ली तो शायद दुनिया में जन्नती जिंदगी गुजारे, लेकिन मौत तक उसके मामला शायद दुनिया में दुरुस्त होंगे, लेकिन जैसे ही मौत होगी, जैसे ही दुनिया से रुख्सती का मामला होगा, तो फिर वहां से उसके जो उसने नाफरमानी में जिंदगी गुजारी, उसके जवाब का सिलसिला जो है शुरू हो जाता है, उसके पूरे हिसाब किताब का मामला और उसके हिसाब किताब की फहरिस्त जो है बाकायदा खोल दी जाती है। लिहाजा बंदे के इख्तियार में है, वो चाहे फरमा बरदार बन के जिंदगी करे या नाफरमान बन के जिंदगी गुजारे। और फरमा बरदार बनने के लिए सबसे बड़ी निशानी नमाज की पाबंदी। जो नमाज पढ़ने वाला है कसरत से, कभी कोई ये नहीं कह सकता कि ये अल्लाह का नाफरमान। जो नमाज की पाबंदी करने वाला है, जिसके चेहरे पर नमाज की रोशनी और नूर जो है आयां और जाहिर है, तो कोई उसे देख करके ये नहीं कहेगा कि ये अल्लाह का सबसे बड़ा नाफरमान। हाँ, ये बात और है कि ईमान के दायरे में आने के बाद, ईमान कामिल हासिल करने के बाद, ईमान कामिल का सबसे आला जरिया जो है नमाज है। अगर उसने अपने तौर पर कुछ मामलात को गढ़ लिया ईमान के तौर पर और ईमान बिल्कुल खाली है, और फिर नमाज का मामला है वो उसका अलग जो है होने वाला है, तो कुरान मुकद्दस की जो बार बार मैं आयतें तिलावत करता हूं, उसी आयत पर आज मैंने ईमान बांधा है, या अय्युहल्लज़ीन आमनू रुकऊ, ए ईमान वालों रुकू करो, वस्जुदू और सजदा करो, वअबुदू रब्बकुम अपने रब की इबादत करो, वफअलुल खैर अच्छे काम करो, लअल्लकुम तुफ्लिहून ताकि तुम कामयाब हो जाओ। सुभान अल्लाह तबारक व तआला ने इस आयत मुबारका में बड़े प्यारे अंदाज में अदब का दायरा कायम फरमाया और नमाज ही के मुताबिक सिलसिलावार बयान फरमाया। क्या ईमान वालों रुकू करो, पहले रुकू ही किया जाता है क़याम के बाद, और फिर ऐ ईमान वालों सजदा करो, रुकू के बाद सजदा ही आता है नमाज में, और अच्छे काम करो, सुभान लअल्लकुम, और अल्लाह की इबादत करो और अच्छे काम करो, लअल्लकुम तुफ्लिहून ताकि तुम कामयाब हो जाओ, सुभान। ये पहले पारे की यानी 17वें पारे के आखिरी रुकू की चौथी आयत है। अब इसके बाद फिर दूसरा जो है सूरा शुरू हो रहा है 18वां पारा सूरे मोमिनों, जिसमें अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है वल्लज़ीनहुम अला सलातिहिम युहाफिज़ून, वो जो अपनी नमाजों की हिफाजत करते हैं, सुभान अल्लाह, वो जो अपनी नमाजों की हिफाजत करते हैं, अल्लज़ीन उलाइकहुम वारिसून, यही लोग वारिस हैं, अल्लज़ीन यरिसुनल फिरदौस, के फिरदौस की मीरास पाएंगे, हुम फीहा खालिदून, और उसमें हमेशा रहेंगे। तो कुरान के सूरे मोमिनून की फिर आय वारका में अल्लाह तबारक व तआला ने नमाज की हिफाजत करने वालों के तालुक से फरमाया, जो अपनी नमाजों की हिफाजत करते हैं, निगेबानी करते हैं, वो वारिस हैं किसके, अल्लाह तबारक व तआला ने जो जन्नतें बनाई हैं, सुभान अल्लाह, उन जन्नतों के वारिस हैं वो। अल्लाह अल्लाह जिसको अपनी जन्नत का वारिस बना दे, भला बताइए कोई उसको वहां से हटा सकता है। दुनिया में हो सकता है अगर कोई वारिस बना करके भी जाए तो दुनियावी लिहाज से पैसे खर्च करके विरासत छीन ली जाती है, पैसों पर सब मामला दुनिया में जो है वकूफ पजीर होते हैं, सब मामला सब फैसले कसरत से जो है बाकायदा यहां ना पैसों पर मुश्तमिल है, लेकिन अल्लाह की बारगाह में भला बताइए वहां कोई पैसे खर्च कर सकता है, वहां से उसकी विरासत को छीन सकता है, उसकी विरासत को छीन सकता है। एक मिसाल के तौर पर मैं आपको बताऊं,
अगर किसी के वालिद इंतकाल हो जाए, उसके बच्चे छोटे, वो अपनी जायदाद के तीन चार हिस्से तकरीबन, दो चार बिल्डिंग और दो चार जो है जमीनात उनके लिए जो है उसने मुकर्रर कर रखे थे, छोटे थे ये लोग लेकिन वारिस थे उन जमीनों, इतने छोटे थे कि इन्हें अकल नहीं थी, मालूम नहीं था कहां कैसे क्या मामलात हैं, वालिदा के हाथ में इनकी सब चीजें मौजूद थी। अब जब वालिदा इंतकाल हो गई, अब फिर वो भी मालूम नहीं रहा कि कहां क्या मामलात रहे, मुसीबतों में जिंदगी गुजरी गुजरी, परेशानियों में जिंदगी गुजरी, बच्चों को यह बताने में वक्त न बन पाया कि फला फला मकाम पर तुम्हारी जायदाद है, लेकिन बाद में लोगों ने पैसा खर्च किया और उसके वारिसीन बना दिए, झूठे वारिसीन बना दिए, और बाकायदा हुकूमत के बड़े बड़े जो है कोर्टों में जाकर के ये प्रूफ कर दिया कि यही हम, यही लोग वारिस हैं, इनसे हमने जायदाद खरीदी। तो मालूम हुआ कि दुनिया में झूठ का दायरा इख्तियार करके लोग विरासत भी छीन सकते हैं। अब यही मामला है, हमारी विरासत को छीनने वाला कोई नहीं जो जन्नत में अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे लिए बनाई, लेकिन ये एक है जो हमेशा हमारे साथ, वो कोशिश करता है कि इन्हें विरासत मिलने ही ना दो, मिल गई तो छीन नहीं सकता और मिलने ही ना दिया जाए तो सबसे बड़े मामला होंगे। अब वो विरासत को छीनने वाला जिसको हम शैतान रहीम कहते हैं, अब हम कहेंगे भाई शैतान सबको मालूम है, बच्चे बच्चे को मालूम है शैतान कहते हैं किसको, लेकिन मैं आपको बताऊं हमने शैतान समझ रखा है कि वो आता है हमें बहकाता है और हम जो है नमाजों से दूर हो जाते हैं, ये मामला नहीं है, वो बहकाने वाला अपनी जगह है, उसके वसवसे उसके मामला, लेकिन हमारे अंदर जो शैतान है, हमारे अंदर जो शैतान जिसको हम लोग नफ्स कहते हैं, उसने हमें जो है बना रखा है इस विरासत से दूर करने के लिए, बहुत से एजेंडे तैयार कर रखे, बहुत से अलग अलग जो है निशानी के तौर पर अलग अलग मामला जो है उसने बता रखे हैं, सजा रखे हैं, और वो एक एक करके जो है पैंतरे हमारे जहनों पर छोड़ता रहता, कभी हमें दुनिया की ख्वाहिश और लालच सताती है, कभी हमें दौलत से हम क्या नारगी इख्तियार करने के बाद गुर्बत सताती है, कभी हमें किसी मुसीबत और परेशानी में हर मामला के तबार से जो है हर मामला के तबार से दूसरों को देखकर हमारे दिलों में ख्याल तब्दील होते कि वो इतना न करने के बावजूद इतना उरूज पर है और इतना करने के बावजूद हमारे अंदर ये सब खूबियां मौजूद नहीं है, ये तमाम चीजें हमारे पास मौजूद नहीं। लेकिन एक बात हमेशा याद रख लें कि शैतान जो हमारे साथ है वो वसवसे तो डालने वाला है, लेकिन उसके साथ साथ अल्लाह तबारक व तआला ने वादा भी फरमाया कि जब वो तुम्हारे वसवसे के करीब आए और तुम्हें अपने जाल में फंसाने की कोशिश करे तो तुम कहो अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, मैं पनाह मांगता हूं अल्लाह की बारगाह में, मेरी पनाह में आ जाओ, सुभान अल्लाह, मेरी पनाह और मेरी जो अल्हम्दुलिल्लाह चादर रहमत के साय में आ जाओ, अगर मेरी चादर रहमत के साय में आ जाओगे तो उसके हर हरबे उसके हर वसवसे तुमसे दूर कर दूंगा, सुभान, और तुम्हें हर मामला के तबार से अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया में भी सुरखरुबी अता करूंगा और फिर आखिरत में भी सुरखरुबी अता करूंगा, दुनिया में भी कमाल सरबलंदी अता करूंगा और आखिरत में भी तुम्हें जो है कमाल सरबलंदी अता करूंगा। अब नमाज के ताल्लुक से जो मामला हमारे दरमियान में मौजूद हैं, हमने नमाज को आदतन और रस्मन बना लिया, एक रस्म के तौर पर वक्त बना, रस्म जैसे अदा करते वैसे हमने अदा कर लिया और फिर उसके बाद अपने तौर पर मामूली हो गए। लेकिन आप जानते हैं यही वो नमाज है जो कभी किसी हाल में कज़ा ना की गई, सहाबे कराम की जिंदगियों का मुताला करें, पहले तो ये अंबिया कामिलीन की अल्हम्दुलिल्लाह सबसे आला तरीन इबादतों में से हुआ करती थी, अंबिया कराम जितने जमीन पर आए और दुनिया से जो है तशरीफ ले गए इन तमाम का सबसे बेहतरीन अमल नमाज रहा, और इनके बाद सैयद दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बज़ाहिर आपने जिस अंदाजे से नमाज पढ़ के दिखाया, जिस तरीके से आपने नमाज की पाबंदी का हुक्म फरमाया और यहां तक कि आप इशारा फरमाते हैं अस्सलात इमादुद्दीन, नमाज दीन का सुतून है, मन अकमहा फकद अकमद्दीन, जिसने इसको कायम रखा उसने अपने दीन को कायम रखा, वमन तरकहा फकद हदमद्दीन, और जिसने इसको छोड़ दिया तर्क कर दिया गोया उसने अपने दीन को ढा दिया, फकद हदमद्दीन इरशाद फरमाया सरकार ने, उसने अपने दीन को ढा दिया। तो अगर इसकी तशरीहात और इस हदीस मुबारका की जो है अल्हम्दुलिल्लाह तफसीर के तबार से मालूम करें, तशरीह मालूम करें, तो मालूम होगा कि नमाज दीन का सुतून, यानी दीन जो है छत के मानिंद है और नमाज उसके सुतून है, उसके पिलर्स हैं,
छत बगैर पिलर्स के खड़ नहीं सकती, कहीं भी आप बता नहीं सकते, कम से कम दीवारें तो होगी, अगर छत ना होगी, अगर पिलर्स ना होंगे तो कम से कम दीवारें मौजूद होंगी, तो बगैर कोई दीवार और सहारे के कोई जो है छत कायम नहीं रह सकती। तो मिसाल के तौर पर आका ने इरशाद फरमाया, जैसे कोई भी छत दुनिया की, कोई भी जो अल्हम्दुलिल्लाह साया बगैर जो है सुतून या बगैर सहारे के नहीं हो सकता, वैसे ही तुम्हारे दीन की जो छत है वो कायम रहने के लिए उसके सुतून और उसकी दीवारें नमाज है। अगर उसको कायम रख लोगे तो तुम्हारा दीन कायम रहेगा, उसकी छत कायम रहेगी, और अगर कायम नहीं होगा तो छत बैठ जाएगी। यही मिसाल आका जो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाया। सुभान अल्लाह, सहाबे किराम की जिंदगियों का मुताला करें, जब उन्हें कोई परेशानी लाख होती तो वो दो चीजें करते, एक अल्लाह की बारगाह में अरीजा पेश करते, दूसरा नमाज के लिए मस्जिद में आते। अब परेशानी आती तो मस्जिद में आ जाते, कोई मुसीबत आती तो अल्लाह के घर तशरीफ लेते। हमारे यहाँ तो मुसीबत का अजीब मामला, हम समझते हैं कि मुझे मुसीबत दुनिया वालों से दूर होगी, मुसीबत फलां को मिलने से दूर हो जाएगी, परेशानी फलां से जो है मुलाकात करने के बाद हल हो जाएगी। मैं बताना चाहूंगा, अल्लाह तबारक व तआला से बड़ा कोई कफील है हिफाजत करने वाला, रब तबारक व तआला से कोई बड़ा कोई जामिन है जमानत देने वाला, अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात बाबरकत से बड़ा कोई है जो हमें सहारा दे सकता है। तो वही एक वाहिद जो है ज़ात बाबरकत है जो जमानत भी अता कर सकती है, किफालत भी कर सकता है, और फिर हर एतबार से मदद और नुसरत भी पहुंचा सकता है। लेकिन उसके लिए बंदे को चाहिए कि उसका मती व फरमाबरदार बन के रहे, उसकी फरमाबरदारी करे, और अगर ना फरमानी करके हर एतबार से ये उम्मीद बांधे रखे कि मैं अल्लाह की जमानत में हूँ, मैं अल्लाह की जो है मदद और नुसरत के साय में हूँ, अल्लाह तबारक व ताला अल्लाह की जो सिफतें हैं उन सिफातों में से एक सिफत जो है मुसब्बिबुल असबाब काम बनाने की, एक सिफत मदद करने की। अब वो मदद करने पर अल्लाह की यहां शर्त नहीं है, हम अपने आप को कह लें कि हम अल्लाह की मदद में हैं, लेकिन हम अल्लाह की मदद से दूर हैं अगर फरमाबरदार नहीं है। फरमाबरदार हैं तो मदद और नुसरत के सब मामला हमारे साथ। अल्हम्दुलिल्लाह सहाबे किराम की जिंदगियों का मुताला करें, जंग के साय में, तलवारों के साय में, ऐन जंग के मौके पर जब वक्त नमाज आ जाता, सुभान अल्लाह, मुसल्ले बिछ जाते थे, नमाजों के लिए सफाई यहां हो जाती थी, खड़े हो गए एक ही सफ में, महमूद अयास बड़े प्यारे अंदाज में अल्लामा इकबाल कहते हैं, खड़े हो गए एक ही सफ में महमूद अयास, ना कोई बंदा आ रहा ना कोई बंदा नवाज। जब उसकी सुभान अल्लाह इबादत का वक्त करीब आया, अल्लाह न कुछ देखा कि जंग का मामला है, न कोई मामला में कि तलवारें हमारी गर्दनों के साय में, हमारी हमारी गर्दनें तलवारों के साय में है, कभी हमारे अंदर जो है ये खौफ और कतर का मामला नहीं था। एक जमाना साहबे कराम का मुसलमानों का ये हाल रहा कि उन्हें दुनिया का कोई खौफ नहीं, दुनिया की कोई जो है ताकतों से उन्हें कोई लेना देना नहीं, बस एक ही ताकत उन्हें जिस पर यकीन और भरोसा था, उस ताकत का नाम सुभान अल्लाह एक मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और उस ताकत के ज़ेर साया जो हकीकी ताकत पहुंचाने वाला है वो अल्लाह वहदहु ला शरीक की ज़ात बाबरकत है। सुभान अल्लाह, जब वक्त आ जाता तो मुसल्ले भी जाते और सफे हरा हो जाते और फिर नमाज के लिए खड़े हो जाते। सुभान अल्लाह, उन्हें खौफ ही नहीं कि हम जंग के मैदान में हैं, न मालूम कि एक ही सजदे में हमारा मामला काम तमाम हो जाए, न मालूम कि हमारी दो रकत में हमारे मामला खत्म हो जाए, नहीं, अल्लाह का हुक्म है, खड़े हो गए। सुभान अल्लाह, सर बकफ फिरते थे मैदानों में, कफन बांध करके मैदानों में रहा करते थे सिर्फ अल्लाह को राजी करने के लिए, अल्लाह की खुशनुदी हासिल करने के लिए नमाज में खड़े हो गए। सुभान अल्लाह, उसकी रूह रूहानियत की कैफियत थी। सुभान अल्लाह, ये कैफियत हुआ करती थी। सैयद दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनी इसराइल के जो है हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की उम्मत की एक औरत का वाकया बयान फरमाया, तस्वीरों में आप उठा करके देखो, एक औरत हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की उम्मत नमाज में खड़ी, सुभान अल्लाह, बच्चा जो है खेल रहा है और तंदूर जल रहा है यानी चूल्हा जल रहा है, शैतान ने देखा जरा इसकी ईमान का जो है इम्तिहान लूं, जरा इसके नमाज का इम्तिहान लूं। उसने क्या किया, फौरन बच्चे को लिया और तंदूर में डाल दिया इसकी आंखों के सामने, ये इसको कोई जो है कैफियत ना तब्दील हुए, ना वो दौड़ करके आई बच्चे को उठाई, ये बताइए कि दुनिया में सबसे ज्यादा मोहब्बत करने वाली जात कौन है। दुनिया के लिहाज से हम कहेंगे सबसे पहली जात है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जो अपनी उम्मत को सबसे ज्यादा आलिहाना मोहब्बत करते हैं, और आका ने आका
अली सलाम की जात बाबरकत पर ये ईमान कामिल है कि वो माँ बाप से ज्यादा मोहब्बत करते हैं। माँ बाप जो अपनी औलाद को हक से ज्यादा चाहते हैं, उससे ज्यादा मोहब्बत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत से करते हैं। लेकिन दुनियावी लिहाज से अगर देखा जाए तो माँ की मोहब्बत सबसे ज्यादा अपनी औलाद को होती है। वो मोहब्बत की मिसाल अल्लाह ने जो है बयान फरमाई कि मैंने अपनी रहमत के जितनी सिफतें हैं उन सिफतों को दुनिया में बांट दिया, उनमें से एक सिफत माँ की मोहब्बत। सुभान, एक सिफत माँ की मोहब्बत सबसे ज्यादा मोहब्बत। अगर उसके सामने सिर्फ अगर जरा सा उंगली कट जाए, जरा सी खराश आ जाए तो माँ बर्दाश्त ना कर पाए, उसका कलेजा मुंह को आ जाए, वो चीखना चिल्लाना कर दे और परेशान होकर अपने बच्चे को अपने दामन में समेट ले और पूछ पूछ करके बस हो जाए ये बता के तुझे मार कहां लगा, तुझे खराश कहां आई। अल्लाह अकबर, यानी उसका दिल दहल जाता है। लेकिन ये ईसा अलैहिस्सलाम की सुभान अल्लाह उम्मत की औरत नमाज में खड़ी हुई है और बच्चे को शैतान ने तनूर में डाल दिया, यानी चूल्हे में डाल दिया। अब अगर हमारा मामला होता, हमारे मामला होते सुभान अल्लाह, तो हमारा तो दिल दहल जाता और शरीयत मुताहरा के कानून के एतबार से हम फौरन नमाज से मुंह मोड़ लेते। हर एतबार से भाई अगर जो है सांप काट ले, जान पे बन आए, तो उस वक्त में नमाज तोड़ने का हुक्म है, लिहाजा बच्चा जल रहा है इसलिए मैंने नमाज तोड़ दी। नहीं, वो तो बिल्कुल आराम से अल्लाह की याद में सुभान अल्लाह उसकी बारगाह में खड़ी है कि मैं तेरी बारगाह में खड़ी हूँ। सुभान अल्लाह, उसे यकीन था कि मैं जिस जात की बारगाह में खड़ी हूँ उसका उसको इतनी ताकत और कुव्वत है कि वो चाहे तो मेरे बच्चे को बचा ले, और अगर इंतकाल भी हो जाए तो कोई बात नहीं, उसके नाम पर इतने हजारों बच्चे जो है कुर्बान। हालत नमाज ही में इसका शौर आया, बाहर देखा, हालांकि वो अभी ईमान नहीं लाया, देखा कि बच्चा तनूर में जल, जल्दी से आया, बच्चे को तनूर से उठा, देखा तो उसका एक बाल भी जला नहीं। सुभान अल्लाह, एक बाल को भी जो है आग नहीं छुई है, जरा अंदाज लगाइए। उसने देखा, झाड़ दिया, उसके बाद उसकी बीवी जो है नमाज से फारिग हुई तो उसने जो है पूछा, क्या तुम्हें यह ख्याल नहीं कि तुम जो तुम्हारा बच्चा तुम्हारे सामने आग में पड़ गया और तुम इसका जो है खौफ ही न रहा, तुम्हें ख्याल ही न रहा। उसने कहा कि मैं अल्लाह वहदहु ला शरीक की बारगाह में नमाज के लिए खड़ी थी, जिस हस्ती की बारगाह में खड़ी थी उस हस्ती की बारगाह से मुझे मुंह मोड़ना गवारा नहीं। सुभान अल्लाह, उसकी बारगाह से मुंह मोड़ना मुझे गवारा नहीं। अल्लाह अल्लाह, हद तो यह कि मेरा बच्चा अगर जल जाए तो जल जाए, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने हिफाजत फरमा के दिखा दिया कि तू मेरी बारगाह में खड़ी है, अगर तेरी जात पर दुनिया में कोई मुसीबत हो आलाम आ जाए तो बेफिक्र रहे कि मैं उसका जामिन और हिफाजत करने वाला हूं। सुभान, ऐ काश कभी हमारे साथ ऐसा हो जाए कि हम नमाजी बन जाए और हमारा कफील, हमारा जामिन और हमारा मुहाफिज अल्लाह वहदहु ला शरीक, हालांकि वो जामिन भी है, मुहाफिज भी है और जो है मदद करने वाला, मदद और यावर और मददगार भी है, लेकिन उसके एतबार से अगर हम देखें तो हमारे मामलात नमाज से दूरी के इख्तियार के एतबार से दुनिया के लिहाज से आप देख लें, नई नई मुसीबतें मुसलमानों के करीब आ रही, नई नई। फिर एक ऐसी मुसीबत आई जो इससे पहले कभी तारीखों में लिखी नहीं गई, अब तो वो तारीखों में सुनहरे हरफों में लिखी जाएगी कि दो साल तीन साल जिंदगी के फला सन में ऐसे आए थे मुसलमानों पूरी दुनिया पर कि उससे छुटकारा दिलाने वाला कोई मौजूद नहीं था सिवाय अल्लाह। लेकिन अल्लाह ने वो वबाओं के तौर पर, वो बलाओं के तौर पर उसने नाज़िल फरमाया ताकि झिझोड़ करके मुसलमानों को दिखाओ मेरे बंदे जो फरमाबरदार मेरे हैं पूरी कौमों में, उन्हें बताओ कि नाफरमानी की हदों पर को पार मत करो बल्कि वापिस आ जाओ, मैं वो हूं, मैं वो बादशाह हूं कि अगर चाहूं तो पूरी कायनात को, उसका खुद फरमान है, पूरी कायनात जो उसने बनाई है वो चाहे तो जैसे आदमी अपने जो है उन दो उंगलियों के दरमियान में चूंटी को मसल देता है, वैसे अल्लाह वहदहु ला शरीक पूरी कायनात को मसल करके रख देता है। लेकिन जब जरा बराबर मुसलमानों ने संभलने का मामला दिखाया, मुज़ाहरात किया, उसकी फरमाबरदारी की तरफ आ गए, पूरे जो भूल गए थे उसकी बारगाहों की तरफ लौट आए, उसकी बारगाहों में सजदों को अपनी जबीनों से जो है सजाने लगे, अल्लाह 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 कहकर पुकारने लगे, जब पुकार आसमानों तक पहुंची जरा रहमाया अल्लाह तबारक तआला, उसने वो तीन साल के मामला को उठा दिया, चलो भाई तुमने मेरी फरमाबरदारी जरी बराबर तुम्हारे अंदर अकल आ गई, जरी बराबर तुम्हारे अंदर कैफियात पैदा हो गई, मैं अपना रहम का मामला तुम्हारे साथ कर देता हूं, उसने वो मामला को हटा दिए। लेकिन आज फिर वही मामला दोबारा, आप खुद जानते हैं, इशारा कर करके मैं आगे गुजर जाऊंगा, अभी जो कानून में जो मामला जो है बाकायदा पास किए जा रहे हैं आप सब जानते हैं, सुनते हैं, लेकिन हमें उससे कोई सरोकारी नहीं,
सुनते हैं, ऐसा हुआ क्या, ऐसा कर दिया गया क्या, ऐसे मामला हो गए, अब ऐसा कर दिया, हम क्या करें, हम मुसलमान हैं, हम बाकायदा जो है कानून की पासदारी करने वाले हैं, कानून की कभी खिलाफ वर्जी करने वाले नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह ये ऐसी कौम है जो पूरे जो है भारत में अल्हम्दुलिल्लाह शायद की दूसरी कौमें कानून की खिलाफ वर्जी कर दे, लेकिन ये कौम कभी कानून की खिलाफ वर्जी करके दिखाने वाली नहीं है और कानून के रद्द मुकाबले करने वाली भी नहीं। लेकिन मैं बताऊं, कानून अपनी जगह है, लेकिन जो कानून सबसे ज्यादा जिसका कानून पूरी कायनात पर चलता है, जो तमाम कायनात का शहंशाह है, जिसको अल्लाह कहते हैं, अगर वो खुद चाहे कि मैं पुकार पुकार करके 5 मरतबा दिन में तुम्हें बुला रहा हूं मेरी बारगाह में, मेरे घर में, लेकिन तुम अनसुनी कर दे रहे हो और तुम्हारी अनसुनी के मामला हदों से पार हो रहे हैं। मैंने जो हद रखे हैं उन हदों से तुमने पार कर लिया है, अनसुनी कर दिया तुमने अदानों को। पहले कैसी कैफियात हुआ करती थी, सुभान अल्लाह, जब अदानें होती तो औरतें अपने घरों में पल्लो जो है सरों पर डालती और अपने बच्चों को बार बार, नन्ना बच्चा जिसको अभी अक्ल शऊर नहीं, उसको सिखाते थे कि अजान हो रही है। सुभान अल्लाह, क्या निजाम था हमारे घरों का, उसे कपड़ा टोपी पहनने का जो है हुक्म दिया जाता, छोटी बच्चियों को दुपट्टा ओढ़ लेने का हुक्म दिया जाता, वो नन्नी नन्नी बच्चियां जिनको शऊर नहीं लेकिन वो कपड़ा उठा करके जो है अपने सर पर रख लेती, और बहुत से बच्चों को हमने देखा कि देख देख करके सुन सुन करके उनके अंदर एक एहतियात पैदा हो गई, हालांकि उनको उसके अंदर अक्ल शऊर नहीं। जैसे ही अजान की आवाज सामने आती, टोपी अगर नजदीक है तो ले जाकर के वालिद के सर पर पहनाता है, इसलिए क्या अजान हो रही है। ये कैफियत हमारे घरों की जो मौजूद थी आज खत्म हो गई है। गाने बजाने की आवाजें पहले जिस अंदाजे से बंद हुआ करती थी, आज वो वहां नहीं, जरा साइलेंट कर डालो परवार, शैतान चला तो चलने दियो, अजान हो रही ना, खाली साइलेंट कर डाली गया है। ये मामला हमारे हो गए, हमारे टेलीविजनों और हमारे टीवियों के हालात हो गए, जो फहाशी हम अपने जो है घरों में अपने बच्चों के साथ बैठ करके देखते हैं, अजानें अपने कानों में सुनाई देती हैं, उस अजान को सिर्फ सुनने के लिए बस रोक दिया जाता है कि मैं ओहो अजान कहां मदद कर रहे, नहीं जरा कम कर डालो, देख के तो परवाह नहीं सुनना नहीं। आहा, क्या निजाम बन गया हमारा, अब कम कर दिया गया, थोड़ी देर सुनी, हो गया अजान, हाँ ठीक है, बड़ा कौन बढ़ा दिया गया। ये निजाम हमारे घरों में कायम हो गया। अब तो यह हाल है कि रास्तों में जाने वालों को भी अजान का आदर, बुजुर्गान दीन को हमने जो है बाकायदा किताबों में पढ़ा भी है और किताबों में सुना भी, जो है किताबों में पढ़ने के साथ साथ अपनी आंखों में अपनी आंखों से देखा भी है कि अल्हम्दुलिल्लाह सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब अजान हो तो कुरान जैसी किताब को तुम तिलावत कर रहे हो तो उसको बंद कर दो, सुभान, रोक दो, इसलिए कि अजान सबसे अफजल है। जब वो सुनाई दे तो तुम तिलावत जैसे अमल को रोक दो तो जरा बड़ा बताइए, तिलावत से बढ़ करके कोई अमल दुनिया में हो सकता है, कुरान पढ़ने से बड़ा कोई अमल हो सकता है। यहां तक के फरमाते हैं, अगर रास्ते से जा रहे हो अजान हो तो रुक जाओ, सुभान अल्लाह। बुजुर्गान दीन एक मशहूर जो है, आप भी अभी भी शायद हयात हैं, बहुत बड़े मुफस्सिर और बेहतरीन आलिम दीन, अल्हम्दुलिल्लाह अजान के एक तो गुजर गए हैं, एक अभी हयात है, हजरत अब्दुल्ला शाह नक्शबंदी रहमतुल्लाह, मुहद्दिस दक्कन कहा जाता है, 200 साल पुराने बहुत बड़े जो है अल्हम्दुलिल्लाह मुहद्दिस गुजरे हैं दक्कन के, हजरत अब्दुल्ला शाह, बड़ी किताबें उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह हदीस पर और जो है तसव्वुफ पर लिखी है, मवाइज़े हसना के नाम से किताब, यूसुफ नामा के नाम से तफसीर सूरह यूसुफ के नाम से, अल्हम्दुलिल्लाह यूसुफ नामा के नाम से आपने किताब लिखी, शहादत नामा, मीलाद नामा, ये किताबें आपकी अल्हम्दुलिल्लाह आज भी मौजूद है, बड़ी बड़ी किताबें आपने लिखी। आपका अमल था कि जब आप रास्ते से जाते, साइकिल से जाते, अजान होती तो साइकिल खड़ा करके खड़े हो जाते, सुभान अल्लाह, अदब से बिल्कुल, और फिर जब अजान खत्म होती तो फिर साइकिल पर बैठ जाते। लेकिन क्या एक ही मस्जिद की अजान होती है? अब आप कहेंगे नहीं, हमारे मोहल्ले में तकरीबन 7 या 8 मस्जिदें हैं और एक साथ एक आवाजें नहीं होती, 2-3 सेकंड पीछे आगे पीछे होता है, कभी वो अजान शुरू होती है कभी वो अजान शुरू होती है, लेकिन ये हस्ती का हाल ये था कि 10 कदम साइकिल चलाई फिर अजान भी फिर साइकिल खड़ा दिया, फिर खड़े हो गए अदब के साथ, बड़े अदब एहतराम के साथ अल्लाह के कलाम को सुना, आवाज को सुनी और फिर नमाज, फिर जो अल्हम्दुलिल्लाह करीबी मस्जिद तलाश से कहीं कोई अल्लाह का घर नजदीक नहीं है तो है तो फौरन जो है नमाज के लिए हो जाए। जब उनके इंतकाल का वक्त करीब आया, सुन लीजिए तारीख में शायद तारीख शायद कि डॉक्टरों को बुलाया गया, डॉक्टरों ने जो है चेक करके जो है बता दिया कि इनका पूरे जिस्म का मामला जो है बाकायदा जवाब दे दिया कि इनका इंतकाल हो गया, रूह कब्ज हो गई, लेकिन जब टेस्ट किया गया तो दिल चल रहा है, सुभान, दिल की कैफियत कायम है, इसलिए वो अल्लाह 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 कहकर के इस कदर अपने दिल में बसा लिया था कि रूह कब्ज होने के बाद भी उनके दिल की हरकत अल्लाह अल्लाह कह रही है, सुभान अल्लाह। और हमारे मामला आज
ऐसी सैकड़ों अजानें हमारे सामने से होती हैं, और हम बातें करते हुए कभी कोई गाली गलौज करता हुआ, कभी कोई मामलात करते हुए हम गुजर जाते हैं, हमारे हालात। तो हमने जब हदें पार कर ली, अल्लाह की जानिब से हुआ कि मैं तुम्हें जो सुना रहा हूं पांच वक्त में, अब वो मैं जरा रोक देता हूं एक वक्त का। हम ये ना सोचे हुकूमत से आ रहा, नहीं, बड़ी हुकूमत से आ रहा ये बड़ी हुकूमत जो हमारे ऊपर कायम है अल्लाह वहदहू ला शरीक की, कि उसने हर नेमतों से हमें जो है मालामाल फरमाया, इंसान बनाया सबसे बड़ी नेमत, सेहत तो तंदुरुस्ती अता फरमाई सबसे बड़ी नेमत, आंखें अता की देखने के लिए नेमत, कान अता किए सुनने के लिए नेमत, उसकी नेमतों का शुक्राना अदा नहीं कर सकते। वो खुद कुरान पाक में कहता है कि तुम मेरी नेमतों को शुमार करना चाहो तो शुमार नहीं कर सकते, उसका शुक्राना भी अदा नहीं कर सकते। इतनी नेमतें देने के बावजूद भी अगर हम ना फरमान बने रहे तो भला बताइए हमारे से बड़ा कौन जो है बेअदब और जो है बदनसीब हो सकता है। और अगर हदों को हमने कायम रख लिया, आखिरी उन्होंने की आखिरी बातों की तरफ जो है रुजू हो रहा, अगर हमने हदों को पासदारी कर ली, अब खुशखबरियां सुनाता है सुभानअल्लाह, वल्लज़ीन हुम अला सलातिहिम युहाफिज़ून, वो जो अपनी नमाजों की निगरानी करते हैं, उलाइका हुमुल वारिसून, यही लोग वारिस हैं सुभानअल्लाह, अल्लज़ीन यरिसून अल-फिरदौस, कि जन्नत की मीरास पाएंगे, फिरदौस जन्नत के मकामात में से एक मकाम है, हुम फिया खालिदून, उसमें हमेशा रहेंगे। और दूसरे कुरान पाक की दूसरी मुबारका में अल्लाह तबारक व तआला बशारत के तबारक से फरमाया, ऐ ईमान वालों रुकू करो, सजदा करो, अपने रब की इबादत करो, अच्छे काम करो, लअल्लकुम तुफ्लिहून, ताकि तुम कामयाब हो जाओ। तो लिहाजा हमारे लिए जरूरी है अब जो एक वक्त की अजान का मामला, जिसका मामला चल रहा है, शायद हो गया है फैसला, और हमें बाकायदा अजानों को माइक और लाउड स्पीकर से जो है पुकारने का जो है अल्हम्दुलिल्लाह बाकायदा निजाम कायम कर दिया गया। हम ये ना सोचें ये हुकूमत की जानिब से, हम ये सोचें सुन सुन करके हमने जो अनसुनी कर दी, अल्लाह खुद चाहता है कि मैं तुम्हें सुनाना ही नहीं चाहता, जाओ नहीं सुने तो कोई बात नहीं, एक जरा खींच के देखता हूं, अगर तुम्हारे मामला रुजू हो गए कि आजान सुनते ही तुम मेरे घरों की तरफ दौड़ने लग गए, तो जैसे तीन साल की मुसीबतों को मैंने तुमसे टाल दिया, वैसे इस मुसीबत को भी मैं सेकेंडों में हटा करके दिखाऊंगा। क्या हमें अल्लाह की जात पर यकीन नहीं है? अल्हम्दुलिल्लाह हमारा रब जो चाहे कर सकता है। तो लिहाजा यही जानिए कि अल्लामा इकबाल ने बड़े प्यारे अंदाज में इरशाद फरमाया, वो मुअज्जज़ थे जमाने में मुसलमान होकर, वो मुअज्जज़ थे जमाने में मुसलमान होकर, हम खार हुए तारीख कुरा होकर, हम खार हुए तारीख कुरा होकर, मस्जिद तो बना दी शब भर में ईमान की हरारत वालों ने, मन अपना पुराना पापी था, बरसों में नमाजी बन न सका, पुराना जो है हमारा मन बन गया है, हमें बरसों लग गए लेकिन हम नमाजी ना बन पाए। अगर मस्जिदें बड़ी आलीशान बन गई तो क्या हुआ? मस्जिदों में नमाज पढ़ने वाले नहीं तो बड़ा बताइए मस्जिदें बनने का जो है फायदा क्या हुआ? अल्लाह की बारगाह में दुआ है कि रब्बुल मदद अपने हबीब के सरत तवस्सुल से हमें नमाजों की पाबंदी करने की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह वहदहू ला शरीक हमें नमाज की रूह अता फरमाए, उसकी फरमाबरदारी की तरफ हमें रुजू होने की तौफीक मरहमत फरमाए, हमारे घरों में तबारक व तआला दीनी माहौल पैदा फरमा दे, और हमें हमारे बच्चों को नमाजी बनाने की तौफीक नसीब फरमाए, हमारे घर बार को नमाजी बनाने की तौफीक मरहमत फरमाए। आमीन। वाखरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह।